नमस्कार, मैं डॉक्टर हेमंत शर्मा। आज आपके लिए एक टॉपिक लेके आया हूं, घुटनों से कट कट की आवाज आना। आपने भी सुना होगा घुटनों से कट कट की आवाज। तो इस वीडियो में हमारी हेल्प करेंगे गन्नू, और मैं बताता हूं अगर आपको भी घुटनों से कट कट की आवाज आती है और ट्रीटमेंट चाहिए तो व्हाट्सअप नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन में है। कृपया डायरेक्ट कॉल ना करें, व्हाट्सएप पे अपना मैसेज छोड़ें, ठीक है। तो गन्नू, आप पहले अपना इंट्रोडक्शन दे दीजिए। My name is Ganu Sharma. I am 9 years old. I read in fourth class. थैंक यू गन्नू। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो, घुटनों से कट कट की आवाज आना, तो गन्नू आपके कुछ क्वेश्चंस थे तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। घुटनों में कट कट की आवाज क्यों आती है? हाँ, देखो, घुटनों में कट कट की आवाज क्यों आती है पहले मैं समझाता हूँ। जैसे ये हमारे दो घुटने हैं, इसके ऊपर कार्टिलेज वगैरह रहता है, ठीक है, एकदम डायरेक्ट हड्डी से हड्डी नहीं मिलती है। फिर इनके बीच में फ्लूइड होता है, देखो इधर इन दोनों के बीच में फ्लूइड होता है, उसको बोलते हैं साइनोवियल फ्लूइड। जब इस फ्लूइड में हम मूवमेंट करते हैं तो घुटना नहीं स्ट्रेच होता है, ये जो फ्लूइड है इससे ये स्ट्रेच होता है ना, कार्टिलेज ये सब हेल्प करते हैं जॉइंट्स में लिगामेंट्स वगैरह की मूव करे, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, बबल बनता है, बबल। इसमें बबल बनता है, झाग। तो जैसे ही वो फटता है बबल तो आवाज आती है कट कट कट। और कोई क्वेश्चन है आपका? अच्छा, बबल बस्ट होता है तो कट कट आवाज आती है, ठीक है। हाँ, क्या हर घुटने की कट कट की आवाज एक बीमारी होती है? हाँ, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्या सभी घुटनों में जो कट कट की आवाज आती है क्या ये बीमारी का लक्षण है? देखो, पहली चीज मैं आपको बताता हूं, अगर 19 साल से पहले अगर आपको घुटनों में कट कट की आवाज आती है तो वो जनरली नॉर्मल होती है, नो पैथोलॉजी। अगर 45 के बाद आपको घुटनों में कट कट की आवाज आती है, जैसे मैंने बताया कि यहां साइनोवियल फ्लूइड है, इसको मूवमेंट करेंगे जॉइंट का, तो ये जो फ्लूइड होता है, फ्लूइड क्या करता है, फैलता है, थोड़ा बबल्स भी बनता है। तो वो जैसे ही बबल रप्चर होता है, फटता है, फट बुलबुला, तो आवाज आती है कट कट कट। कईयों में हड्डियों की रगड़क की भी हो जाती है, कट क्रक क्रक क्रक, ऐसी है ना, वो पैथोलॉजी है। 45 के ऊपर जनरली ऑस्टियोआर्थराइटिस के चांस बनते हैं। तो मैंने बताया हर पैथोलॉजी नहीं है घुटने से कट कट की नॉर्मल आवाज आना, पर घुटने से कट कट की आवाज आ रही है और कोई सिम्टम्स नहीं है तो नॉर्मल है। पर घुटनों से कट कट की आवाज आ रही है, सिम्टम्स हैं, जैसे कि नी लॉक हो गया एकदम, सीधा नहीं हो रहा, तो ये पैथोलॉजी है। दर्द हो रहा है घुटने में कट कट की आवाज के साथ, ये पैथोलॉजी है, ये बीमारी है, ठीक है। आप बीमारी की तरफ प्रोग्रेस कर रहे हैं, हड्डियां कमजोर हो रही है, या तो आपके जॉइंट घिस गए हैं या इनके लेयर घिस गई है और जॉइंट में गैप कम हो गया। ये हम एक्सरे से भी देख सकते हैं, ठीक है, ये हम एक्सरे से भी देख सकते हैं। तो ये मेरे को लगता है आपको समझ में आया होगा। घुटने में कट कट की आवाज नॉर्मल भी होती है, एबनॉर्मल भी होती है, पर उसमें क्राइटेरिया होता है एज और सिम्टम्स का, ठीक है। 45 के बाद एबनॉर्मल है और उसके अलावा सिम्टम्स हैं तो पैथोलॉजिकल है, ट्रीटमेंट जरूरी है, और 19 से पहले कोई सिम्टम्स नहीं है, कुछ नहीं है, तो ये नॉर्मल है। और कोई क्वेश्चन है आपका? इसको डायग्नोज कैसे करें? हाँ, घुटने में कट कट की आवाज आती है तो अब कैसे डायग्नोज करें? क्लिनिकल सिम्टम्स नहीं है कि हमें ठीक है, एबनॉर्मल है या नॉर्मल है। देखो, उसके लिए नी जॉइंट एक्सरे करा सकते हैं। एक्सरे में आप देखेंगे गैप अगर नॉर्मल आ रहा है तो नॉर्मल है, नो प्रॉब्लम, पर गैप कम है, जॉइंट सटक रहा है एक दूसरे से, अड़ा हुआ है ऐसे, तो एबनॉर्मल है, पैथोलॉजी है। ऑस्टियोआर्थराइटिस हो सकता है, गठिया हो सकता है, कोई इन्फेक्शन हो सकता है, जॉइंट में कई बार सूजन वगैरह रहती है, रेडनेस, उससे भी हम पता करते हैं, या कोई ट्रॉमा का हिस्ट्री रहा हो, कोई चोट लगी हो, एक्सीडेंट हुआ हो, गिरे हो, उसके बाद ऐसा आ रहा है, तो पैथोलॉजी एक्सरे से पता कर लेंगे। सीबीसी देख लो, हेमोग्लोबिन कम तो नहीं है, रीनल फंक्शन करा लो, कैल्शियम यूरिक एसिड का लेवल देख लो, कैल्शियम कम की वजह से तो ऑस्टियोआर्थराइटिस वगैरह नहीं हो रहा है, ऑस्टियोमलेशिया वगैरह नहीं हो रहा है, विटामिन डी, B12 ये सारे टेस्ट कराएं, लीवर किडनी फंक्शन करा के देखें। तो ये इंपॉर्टेंट टेस्ट है जिससे हम पता करेंगे, ठीक है, कि घुटने में पैथोलॉजी है या नहीं है, या क्लिनिकली डायग्नोस हो जाता है। और कोई क्वेश्चन है आपका इसके अलावा? ट्रीट कैसे करें? इसको ट्रीट कैसे करें? देखो, अगर ऑस्टियोआर्थराइटिस है तो ऑस्टियोआर्थराइटिस को ट्रीट करेंगे, कैल्शियम की कमी है तो कैल्शियम सप्लीमेंट्स, डाइट, एक्सरसाइज वगैरह बताएंगे, मेनली होता है एक्सरसाइज। या फिर आप बहुत भारी वेट लिफ्टिंग करते हैं तो बताएंगे वेट लिफ्ट मत करो, या आप बहुत तेज तेज दौड़ते हैं तो बताएंगे दौड़ो मत, घुटने चले जाएंगे, सिर्फ नी एक्सरसाइज करनी है। उसके अलावा आप मालनरिश्ड हैं, डाइट अच्छा नहीं लेते हैं तो डाइट बताएंगे। बॉडी का वेट ज्यादा है, ओवर वेट हो तो वजन कम करने के लिए कहेंगे, क्योंकि भगवान ने तो 50 किलो का वजन सहने के लिए घुटनों को बनाया, आपने 100 किलो का कर लिया तो डबल वेट आएगा घुटने पे, तो जॉइंट जाता है, ठीक है। मोटापा, दारू पीते हैं, सिगरेट पीते हैं तो उससे घुटने चले जाते हैं, जंक फूड खाते हैं घुटने चले जाते हैं, हेल्दी डाइट नहीं लेते हैं घुटने चले जाते हैं, फास्टिंग ज्यादा करते हैं घुटने चले जाते हैं,
फ्रूट्स वेजिटेबल्स नहीं लेते हैं, घुटने वीक होते हैं। दूध दही छाछ नहीं लेते हैं, घुटने वीक होते हैं। तो ट्रीट द कॉज, गठिया की वजह से गठिया को ट्रीट करेंगे, ऑस्टियोआर्थराइटिस को ट्रीट करेंगे, लाइफ स्टाइल खराब है, लाइफ स्टाइल को इंप्रूव करेंगे। और कोई क्वेश्चन है आपके पास? अगर इसको ट्रीट ना करे तो क्या होता है? देखो, ट्रीट नहीं करोगे तो भविष्य में घुटने गल भी जाते हैं, सड़ भी जाते हैं। जैसे कई खुद ही पेन किलर खाते रहते हैं तो नेक्रोसिस गैंग्रीन हो जाता है, फिर नी रिप्लेसमेंट का जरूरत पड़ता है। अगर मैंने बताया तो घुटना गल गया है, सड़ गया है तो ही। अदरवाइज ऑस्टियोआर्थराइटिस है, घुटने का स्पेस कम हो गया है तो भी नी रिप्लेसमेंट का जरूरत नहीं है, ट्रीट हो जाता है। गठिया है, जॉइंट टेढ़ा मेढ़ा हो गया है, हड्डी का साइज बड़ा है, सब दवाइयों से ट्रीट हो जाता है। एवरीथिंग इज ट्रीटेबल बाय लाइफ स्टाइल, डाइट, एक्सरसाइज, न्यूट्रिशन और कॉज। कारण को रूल आउट करेंगे, कारण को ट्रीट करेंगे। तो मुझे लगता है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो गन्नू, आप कुछ कहना चाहेंगे व्यूअर से? लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट एंड शेयर। थैंक यू। देखो, अब मैं एक चीज और बताता हूं, अगर आपको भी ऐसी समस्या है, घुटने से कट कट की आवाज आती है, तो व्हाट्सअप नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन में, कृपया डायरेक्ट कॉल ना करें, व्हाट्सएप पे जाके मैसेज करें, तो आपको पूरा गाइडेंस मिलेगा। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार, गुड बाय।